हेलो दोस्तों, आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि हैमर की मदद से अनेकों चीज़ों को तोड़ा जा सकता है। लेकिन आज मैं आपको एक हैमर की मदद से कैसे रेफ्रिजरेटर को तोड़ सकते हैं वो दिखाता हूँ। इस एक्सपेरिमेंट को किया है हाउ टू रेडिकुलस यूट्यूब चैनल वालों ने। इस वीडियो का क्रेडिट उन्हें ही जाता है। जब तक ये लोग इस हैमर की मदद से चेयर को तोड़ते हैं तब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिए। इन्होंने इसमें एक बड़ा सा रेफ्रिजरेटर लिया है और एक जाइंट हैमर लिया है। अब आप लोग देख ही सकते हैं इन्होंने जाइंट हैमर की मदद से रेफ्रिजरेटर का क्या हाल कर दिया है। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। धन्यवाद।